मेरे पास एलजी का माइक्रोवेव रिपेयर होने के लिए आया हुआ है, जो एक कस्टमर भाई लेकर आए भी मेरे पास। और ये एलजी का न्यू मॉडल है, आप देख सकते हैं ये अभी न्यू आया है, ठीक है। और ये इसकी टच डिस्प्ले है जो फुल्ली ऑटोमेटिक है। ये टच है, सिर्फ इसको आपको टच करने का है, स्विच वगैरह नहीं है। ये इसके नीचे स्विच दे रखा है, इसको आप करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। इसकी गियर मोटर ये है, और ये इसके अंदर का है सब। और ये मेरे पास नो हीटिंग की प्रॉब्लम में आया हुआ है। और किस किस टेक्नीशियन भाई के पास ये एलजी का न्यू मॉडल आ चुका है, मुझे कमेंट करके बताएं। और ये शॉर्ट्स वीडियो है, लॉन्ग वीडियोस की रिपेयरिंग की मेरे चैनल पे मिलेगी। अभी सिर्फ इसका शॉर्ट्स बनाया जा रहा है, रिपेयर इसको लॉन्ग वीडियो में करा जाएगा।